अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग फर्स्ट क्लास हो गए हैं। थंबनेल देख के आप लोग समझ गए होंगे कि एक वॉल है उसको किस तरह हमने रिकवर करना है। मोस्टली लोग जो है उसको फेंक देते हैं कि भाई ये यूज़ नहीं होने वाला है। अगर आपके पास दिमाग है, आप टेक्निकल आदमी हो तो इजीली आप इसको कवर कर सकते हो। सो लेट्स सी ऑन द स्क्रीन। आप मज़ीद इसमें वीडियो में देखोगे कि इसको हम किस तरह रिकवर करेंगे और इसको इस्तेमाल कैसे करना है। सो लेट्स सी यू, लेट्स स्टार्ट। ये हैंडल वॉल जो है तो ऑब्वियसली मोस्टली लोग जो है वो जैसे टूट जाते तो उसको यूज़ नहीं करते, क्योंकि वो सोचते कि यार ये बिल्कुल डेफिनेटली ख़त्म हो गया और बिल्कुल किसी काम आने वाले नहीं। अगर आपके पास नॉलेज है, आप दिमाग इस्तेमाल करते हो, आप इजीली इसी को भी रिकवर कर सकते हैं। अब इसमें होगा क्या, इस वॉल में ड्रिलिंग होगी, इसमें चिली वगैरह कुछ भी फंसा ले तो उसके बाद डायरेक्टली आप उसको फिक्स कर सकते हैं।